हेलो, आपका स्वागत है मेरे चैनल हेल्थ केयर पे। आज हम देखने वाले हैं ग्रेलिन टक्स के बारे में। इसके बारे में हम सब कुछ जानेंगे, इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या हैं, सब कुछ देखने वाले हैं इस वीडियो में। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए कि कोई भी नोटिफिकेशन हो आपको जल्दी मिल जाए। तो चलिए हम देखते हैं ग्रेलिन टक्स के बारे में। जो है ये 100 ml का आप देख सकते हैं और ये ग्रेलिन टक्स BMB लिखा हुआ आता है। जो इसमें रेड लाइन, जैसे कि आप ग्रीन और ब्लू देख रहे हैं, उसमें रेड और ऑरेंज लाइन लगी हुई रहती है। तो आप दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और ये कफ़ सिरप के लिए यूज़ किया जाता है। आपको किसी भी तरह का कफ़ हो या सर्दी हो, फिर कफ़ हो या आपको बुखार भी होता है, कफ़ रहता है, तो आप इजीली इसको ले सकते हैं। अगर आपको बुखार रहता है तो डॉक्टर जो है बुखार की अलग दवा देते हैं और कफ़ के लिए अलग दवा देते हैं। तो कफ़ के लिए बेस्ट है। कोल्ड कफ़ हुआ, ड्राई कफ़ हुआ, किसी भी तरह का कफ़ हुआ तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसकी जो प्राइजेस है हम देख लेते हैं। इसकी प्राइस जो है 104.63 पैसे हैं। ये जो है पहले आपको 96 या 97 में मिल जाती थी, लेकिन अब जो इसकी प्रेजेंट प्राइस है तो आप देख सकते हैं एक्सपायरी डेट भी यहाँ पे दिया हुआ है और जब बना हुआ है तो भी वो डेट दिया हुआ है। तो 22 तक ये चलेगा। और जो इसकी प्राइस है 104.63 है, लेकिन पहले जो है 96 97 में आ जाती थी। ये जो है प्रेजेंट प्राइस है। और डोसेस आप कितने लेंगे, 1 टेबल स्पून आप लेंगे 5 ml। जैसे कि 5 ml जो है एक चम्मच बराबर ही होता है, तो आप इसको ले सकते हैं, 3 बार ले सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम तब 3 बार लीजिए, अगर कम प्रॉब्लम है तो आप 1 बार या 2 बार ही लीजिए। और ये भी डोसेज जो है आपके ऊपर नहीं डिपेंड रहता है कि आप कितने लेंगे। वो डॉक्टर आपको बताते हैं कि आपकी जो प्रॉब्लम है, जो मेडिकल कंडीशन है वो कितनी है, उसके हिसाब से डॉक्टर जो है बताते हैं कि आपको कितनी डोसेस लेनी है, कि 1 डोसेस लेनी है कि 2 डोसेस लेनी है, कि आपको कितने टाइम्स लेनी है। दूसरी बात ये है कि हम ये यूज़ करते हैं ये, तो क्या हम अल्कोहल यूज़ कर सकते हैं, क्या हम ड्रिंक कर सकते हैं? नहीं, आपको जो है ये फ़ायदे नहीं करेंगे अगर आप अल्कोहल भी यूज़ करते हैं, अगर आप ग्रेलिन टक्स भी यूज़ करते हैं तो। दूसरी बात ये है कि प्रेग्नेंट औरत जो है क्या ये इसको ले सकती हैं, या ब्रेस्ट फीडिंग करती हैं तो क्या ले सकती हैं? जी नहीं, क्योंकि आपके बच्चे के लिए हानिकारक होगा और सही नहीं रहेगा। तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लीजिए। लेकिन फिर भी आपको 5 मंथ तक आपको कोई भी ऐसी दवा नहीं लेनी है कि आपको हानिकारक पहुंचाए, तो आप ये मत लीजिएगा। जैसे कि आप ब्रेस्ट फीडिंग कर रही हैं अपने बच्चे के लिए, तो जो वो उस टाइम भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आप जो पीती हैं दवा तो वो आपके बच्चे को भी असर करती है, तो आप ये लेना बंद कीजिए। और आपको लेना भी है तो अपने डॉक्टर से सलाह लीजिए। वो आपकी मेडिकल कंडीशन के हिसाब से बताएंगे कि आपको ये असरदार करेगा कि नहीं, या कोई इफ़ेक्ट तो नहीं करेगा, उसके ऊपर रहेगा। इसकी जो साइड इफ़ेक्ट है वो भी देख लेते हैं। इसकी साइड इफ़ेक्ट जो है, कॉमन सी साइड इफ़ेक्ट है, हेडेक होता है, वॉमिटिंग टाइप होगी या स्लीपीनेस होगी। ऐसी जो है हल्की सी अगर प्रॉब्लम्स होती है तो कोई बात नहीं है। अगर ज़्यादा ही आपको एलर्जी टाइप कुछ दिखती है, स्टमक पेन कुछ ज़्यादा रहता है, तो आप इसको बंद करके अपने डॉक्टर से सलाह लीजिए कि हमें यूज़ करना है कि नहीं करना है। कोई भी दवा यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर को दिखा लीजिए, क्योंकि क्या है, हम कोई भी वीडियोज़ देख लेते हैं और हम यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं, तो ऐसा मत कीजिए। क्योंकि क्या रहता है कि हमारी जो मेडिकल कंडीशन जो है वो अलग होती है। हमने पहले कोई और भी दवा यूज़ की हुई रहती है, या कोई अलग प्रॉब्लम्स हो, या अस्थमा हो, या लंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, या डायबिटीज़ हो, या आपको टीवी है, तो मतलब ये सब समस्या भी होती है। तो आप ये सब यूज़ कर देते हैं तो बाद में प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो उसके हिसाब से आप जो भी दवा लेते हैं अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए। पूरा आपका जो मेडिकल कंडीशन है वो पूरा देख के ही डॉक्टर्स बताते हैं कि आपको ये लेना सही रहेगा कि नहीं रहेगा। तो इसलिए जो है आप अपने डॉक्टर से पहले संपर्क ज़रूर कीजिए अगर कोई चीज़ भी आप यूज़ करते हैं तो। थैंक यू। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे और लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।